Hello friends, welcome to Learn Maths. Please press the subscribe button to subscribe my channel and press the bell icon to get the latest video updates. Let's do question number 8 of exercise 6D, that is algebraic expression. Question number 8 is, find the value of the expression 9x square plus 24x प्लस 16 व्हेन एक्स इक्वल्स टू 12 दे रखा है फ्रेंड्स, तो हमें इसकी वैल्यू निकालनी है. तो एक्स की जगह हम 12 लिख देंगे, 12 का स्क्वायर प्लस 24 इंटू 12 प्लस 16, तो ये कितना आ गया, 9 इंटू 144, 12 का स्क्वायर इज 144 प्लस 24 इंटू 12 प्लस 16, राइट फ्रेंड्स. अब 144 9s are 9 4s are 36, 9 4s are 36, 39, 9 1s are 9, 10 11 12, that means 1296 plus 24 into 12, 2 4s are 8, 2 2s are 4, 4 and 2, that means 288 plus 16. तो ये कितना आ गया, 6 प्लस 6 12, 12 प्लस 8 इज 20, 0 लगा, कैरी 2, 9, 10, 11, 8, 19, 20, अगेन कैरी 2, 4, 5, 6 एंड 1 इज द आंसर. लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 9th ऑफ एक्सरसाइज 6D, दैट इज एलजेब्रिक एक्सप्रेशन. क्वेश्चन नंबर 9th इज, फाइंड द वैल्यू ऑफ द एक्सप्रेशन 64x स्क्वायर प्लस 81y स्क्वायर प्लस 144xy व्हेन x इक्वल्स टू 11 एंड y इक्वल्स टू 4 अपॉन 3. तो 64x की वैल्यू कितनी है, 11 का होल स्क्वायर प्लस 81y स्क्वायर 4 अपॉन 3 का होल स्क्वायर प्लस 144 इंटू 11 इंटू 4 अपॉन 3, तो ये कितना आ गया, 11 का स्क्वायर इज 121, राइट फ्रेंड्स, प्लस 81 इंटू 4 4 इज 16, 3 3 इज 9 प्लस 144 into 11 into 4 upon 3, right friends. Now 9 9s are 81, 3 1s are 3, 3 4s are 12 and 3 8s are 24, right friends. Now 64 into 121, so ye kitna aa gaya, 4 1s are 4, 4 2s are 8, 4 1s are 4, 6 1s are 6, 6 2s are 12, 6 1s are 6 and 7, तो ये आ गया 4, 4, कैरी 1, 7 एंड 7, 7, 7, 4, 4, प्लस 9 इंटू 16, 9, 6 जा 54, 5 कैरी, 9, 1 जा 9, 10, 11, 12, 13, 14, राइट फ्रेंड्स, प्लस 48 इंटू 44, तो करते हैं 48 इंटू 44, 4 8s are 32, 4 4s are 16 and 19, again 291, so ye aa gaya 2 11 11 and 2 2 1 1 2, so ye kitna ho gaya, 8 9 10 carry 1, 5 or 4 9 10 carry 1, 8 9 10 11 10 carry 1, 8 9 10 10,000 is the answer. Let's do question number 10th of exercise 6D, that is algebraic expression. Question number 10th is, find the value of the expression 36x square plus 25y square minus 60xy when x equals to 2 upon 3 and y equals to 1 upon 5, राइट फ्रेंड्स. तो ये क्या आ गया, 36 इंटू 2 अपॉन 3 का होल स्क्वायर प्लस 25 इंटू 1 अपॉन 5 का होल स्क्वायर माइनस 60 इंटू 2 अपॉन 3 एंड 1 अपॉन 5, राइट फ्रेंड्स.
तो ये क्या आ गया 36 इंटू 4 अपॉन 9 प्लस 25 इंटू 1 अपॉन 25 माइनस 60 इंटू 2 अपॉन 3 इंटू 1 अपॉन 5 राइट फ्रेंड्स. तो ये क्या आ गया 3 3s are 9 3 1s are 3 3 2s are 6 3 1s are 3 3 4s are 12 राइट फ्रेंड्स. नाउ 25 25 से कैंसिल हो गया 3 1s are 3 3 2s are 6 and 0 5 1s are 5 5 4s are 20 तो ये कितना आ गया 4 4s are 16 प्लस 1 माइनस 4 2s are 8 राइट फ्रेंड्स. तो 9 इज द आंसर. Let's do question number 11th of exercise 6D, that is algebraic expression. Question number 11th is, if x plus 1 upon x equals to 4, find the value of x square plus 1 upon x square. तो हम क्या निकालेंगे पहले? x plus 1 upon x का whole square करेंगे equals to 4 दे रखा था, that means इसका square करेंगे, that means squaring both side किया हमने, both side right friends, इसका squaring both side. तो ये expression आ गई. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, a plus b का whole square, a square plus b का square plus 2 into a b equals to 4 4s are 16 right friends. ये x से x कट गया तो ये क्या आ गया a square plus b square plus 2 equals to 16. तो इसकी वैल्यू कितनी हो, a square plus b square की वैल्यू हो गई 16 minus 2 that is 14 आ गई right friends. अब इसको further squaring both side किया, squaring both side तो ये क्या आ गया, इसको हम क्या लिख सकते हैं, x square plus 1 upon x square का whole square equals to 14 का square. Now, तो ये क्या लिखा गया, a square का whole square plus 1 upon x square का whole square plus 2 into x square into 1 upon x square equals to 196. 196. तो ये कितना हो गया, x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 ये कट गया प्लस 2 था इक्वल्स टू 196. तो x 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 को हम क्या लिख सकते हैं, 196 माइनस 2 दैट मींस 194 इज द आंसर. लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 12th of exercise 6D, that is algebraic expression. Question number 12th is, if x minus 1 upon x equals to 5, find the value of, kis kis ki value nikalni hai, x square plus 1 upon x square ki and x 4 plus 1 upon x ki power 4 ki. So friends, isko squaring both side karenge hum, squaring both side. So hamara kya gaya, x minus 1 upon x ka whole square equals to 5 ka square right friends. तो यह आगे a square plus b square minus 2ab, a ये है b ये है equals to 25. तो यह x x कट गया, यह क्या आगे x square plus 1 upon x square equals to 25, ये minus का 2 इधर था तो इधर जाके plus का 2 हो गया, that means 27 is the answer. First part का answer ये आया. Second part के लिए फिर से इसी term को squaring both side करेंगे, squaring both side तो ये क्या हो गया, a square plus b square का whole square equals to 27 का whole square हो गया. अब a square का whole square plus b square का whole square plus 2 into x square into 1 upon x square equals to 27 into 27. 7 7s are 49, 7 2s are 14, 18, 2 7s are 14, 2 2s are 4 and 5, 9
12 एंड 7, 7 टू 9 आया, ये x square से कट गया, तो x की पावर 4 प्लस 1 अपॉन x की पावर 4 इक्वल्स टू 7 टू 9, ये 2 माइनस हो गया, तो कितना आ गया 7 टू 7 इज द आंसर. लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 13 ऑफ एक्सरसाइज 6D, दैट इज एलजेब्रिक एक्सप्रेशन. क्वेश्चन नंबर 13 इज फाइंड द कंटिन्यूड प्रोडक्ट. फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट इज x प्लस 1 x माइनस 1 इंटू एक्स स्क्वायर प्लस 1. फ्रेंड्स ये दोनों देखिए, a x है और b 1 है, ये a है और ये b है, हर जगह तो a प्लस b और a माइनस b, a प्लस बी इंटू ए माइनस बी हमने पहले पढ़ा है, ये होता है ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला. तो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर हो गया, दैट मीन्स एक्स का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ये था एक्स स्क्वायर प्लस वन. तो इसको क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, वन का स्क्वायर इज वन, अब ए स्क्वायर प्लस वन. अब ये देखिए ये, हाँ अब a यहाँ a एक्स स्क्वायर को मान लिया और b को हमने 1 मान लिया, तो ये क्या हो गया, फिर से वही a माइनस बी ए प्लस बी, ए स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस 1 का होल स्क्वायर, तो ये क्या लिख सकते हैं, x की पावर 4 माइनस 1 इज द आंसर. लेट्स डू सेकेंड पार्ट. सेकेंड पार्ट इज x माइनस 3 x प्लस 3 एक्स स्क्वायर प्लस 9. तो इसको हम क्या लिखेंगे, a माइनस बी ए प्लस बी, ए स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर एंड एक्स स्क्वायर प्लस 9 एज इट इज. तो ये क्या हो गया, ए स्क्वायर माइनस बी, थ्री थ्री इज अ 9, ए स्क्वायर प्लस बी. तो a, अब ये यहाँ a क्या हो गया, ए स्क्वायर और b क्या हो गया 9, तो a माइनस बी ए प्लस बी, तो a का स्क्वायर, a था a स्क्वायर का स्क्वायर माइनस 9 का स्क्वायर, तो ये कितना हो गया, a की पावर 4 माइनस 81 इज द आंसर. लेट्स डू थर्ड पार्ट. थर्ड पार्ट इज 3x माइनस 2y, 3x प्लस 2y एंड 9x स्क्वायर प्लस 4y स्क्वायर, राइट फ्रेंड्स. तो ये क्या लिख सकते हैं, a ये है b ये है, a माइनस बी ए प्लस बी, तो a का स्क्वायर माइनस b का स्क्वायर, और ये क्या था 9x स्क्वायर प्लस 4y स्क्वायर एज इट इज, तो ये क्या हो गया, a का स्क्वायर 9x स्क्वायर माइनस 4y स्क्वायर, ये a माइनस b और ये हो गया a प्लस b. तो ये इसका फिर से फॉर्मूला, a क्या हो गया 9x स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस 4y स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो ये क्या आ गया 81x की पावर 4 माइनस 16y की पावर 4 इज द आंसर. लेट्स डू लास्ट पार्ट. लास्ट पार्ट इज 2p प्लस 3 एंड 2p माइनस 3 4p स्क्वायर प्लस 9. तो ये क्या हो गया a प्लस बी ए माइनस बी, तो ये हो गया 2p का होल स्क्वायर माइनस 3 का होल स्क्वायर, 4p स्क्वायर प्लस 9 एज इट इज. तो इसको क्या लिख सकते हैं, 4p स्क्वायर माइनस 9 और ये है 4p स्क्वायर प्लस 9. तो फिर से देखिए फ्रेंड्स, a माइनस बी ए प्लस बी, ए हमने माना 4p स्क्वायर को का होल स्क्वायर माइनस 9 का होल स्क्वायर हो गया, तो ये कितना हो गया 16p की पावर 4 माइनस 81 इज द आंसर. Let's do question number 14th of exercise 6D, that is algebraic expression. Question number 14th is, if x plus y equals to 12 and xy equals to 14, find the value of x square plus y square ki value nikali. Friends, x square hai aur y square hai. That means, isko squaring karenge to yehi expression aa jayegi. That means, squaring both sides. तो क्या हो गया, ये x प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल्स टू 12 का होल स्क्वायर. तो क्या आ गया, ये a प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला होता है a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab, और
12 का स्क्वायर होता है 144, राइट फ्रेंड्स. तो ये क्या आ गया, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर, देखिए ये सेम आ गया ना, तो प्लस 2xy equals to 144. तो x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस 2 into xy की वैल्यू कितनी दे रखी है, 14 equals to 144. तो ये आ गया x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस 28 equals to 144. तो x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर equals to 144 minus 28. तो ये कितना आ गया, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर इक्वल्स टू 14 में से 8 गया है 6, 3 में से 2 गया 1 एंड 1 इज द आंसर. लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 15th ऑफ एक्सरसाइज 6D, दैट इज एलजेब्रिक एक्सप्रेशन. क्वेश्चन नंबर 15th इज इफ x माइनस y इक्वल्स टू 7 एंड xy इक्वल्स टू 9, फाइंड द वैल्यू ऑफ x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है. तो फ्रेंड्स इसी को हम x स्क्वायर माइनस है y, x माइनस y है, यहाँ x स्क्वायर प्लस y है, स्क्वायर है. तो हम अगर इसको स्क्वायर करेंगे तो हमारा फॉर्मूला a माइनस b के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बैठता है, a माइनस b के होल स्क्वायर का फॉर्मूला बैठता है a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab, देखिए माइनस 2ab सॉरी. तो ये फ्रेंड्स ये प्लस का आ गया ना, देखिए, तो इसलिए हम इसको स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे. तो स्क्वायरिंग बोथ साइड किया तो क्या आया, x माइनस वाई का होल स्क्वायर इक्वल्स टू 7 का होल स्क्वायर. तो ये आ गया ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस 2ab इक्वल्स टू 49, राइट फ्रेंड्स. तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर एज इट इज 2xy की वैल्यू कितनी देखिए, 9 इक्वल्स टू 49. x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर माइनस 18 इक्वल्स टू 49. तो x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, 49 प्लस 18, दैट मीन्स x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर की वैल्यू आ गई 67 इज द आंसर. थैंक यू. इफ यू अंडरस्टैंड द स्टेप बाय स्टेप सॉल्यूशन ऑफ दिस वीडियो, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल ऑन मैथ्स एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स. थैंक यू.